सर्दी की वजह से बुखार की कैफियत, ब्रोंकाइटिस, खांसी, सीने में बलगम और रेशा हो, और यहाँ तक के नमूनिया की तरफ जो है वो केस जा रहा हो, तो फर्स्ट रेमेडी जो है वो इस तरह के केस में वो है एकोनाइट निपेलिस। एकोनाइट निपेलिस 30 CH एक बहुत ही बेहतरीन जो है वो फार्मूला है होम्योपैथिक। आप इसके 5 ड्रॉप्स जो हैं वो यूज़ कर सकते हैं सुबह, दोपहर और शाम, हाफ कप वाटर में, और अर्ली सिम्टोमेटिक रिलीफ आपको जो है वो ये मेडिसिन प्रोवाइड करेगी। थैंक यू सो मच।